दोस्तों आप लोग इस बेचारे डॉग को देखिए, इसका गला फुला हुआ है। तभी रेस्क्यू टीम को पता चलता है और रेस्क्यू टीम के मेंबर लोग आता है और इस डॉग को किसी भी तरीके से पकड़ कर लेके जाता है। उसके बाद हॉस्पिटल ले जाने के बाद चेक करके पता चलता है कि इसके गला में बहुत सारे पानी जमा है अंदर से। अरे डॉक्टर लोग बहुत ही मेहनती के साथ इसका एक गला को सर्जरी करता है और पूरा पानी को निकाल देता है। उसके बाद बहुत ही इसको दवाई मवाई दे के इसको बहुत ही अच्छा बना देता है। दोस्तों इन लोगों के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।